فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے جو کائنات کا خالق ہے، اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں بشیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا. محترم حضرات، اس دنیا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی رونق اور زینت بخشی ہے اور کشش کے اسباب اس میں مہیا فرمائے ہیں. سمائے دنیا ہے کہ جسے سورج چاند ستاروں سے مزین کیا گیا. یہ ہماری روئے زمین ہے کہ جس میں سمندر لہریں لیتے ہیں، ان کا اپنا حسن ہے، ان کا اپنا شباب ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ چمنزار لہلہاتے ہوتے ہیں، باغ ہیں، نہریں جاری ہیں اور پارک ہیں، اور پھر اس میں خوبصورت انسانوں کو بسایا گیا. بڑے پیارے پیارے اچھے اچھے انسان اس دنیا میں بسائے گئے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اور موت و زندگی کا جو یہ نظام ہے یہ اس بنیاد پر ہے کہ جو بندے اس میں بسائے گئے انہیں آزمایا جائے کہ کون حسن عمل کے ساتھ رب العالمین کے دربار میں حاضری دیتا ہے، کون کتنا اچھا عمل لے کے رب العالمین کے پاس جاتا ہے. اور ایک ایک منٹ کو قیمتی کر دیا گیا. وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، اللہ تعالیٰ نے دن اور رات کو تمہارے لیے مسخر کر دیا. یہ دن اور رات مسخر اس لیے ہوئے ہیں، آپ دیکھو کہ جو اللہ کا سب سے پیارا ہے، جو سب سے محبوب ہے، اسے کیا ہدایت دی جاتی ہے، اسے تلقین کیا مل رہی ہے، اسے نصیحت کیا دی جا رہی ہے، اسے حکم کیا دیا جا رہا ہے. یا ایھا المزمل قم الليل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. اٹھ جا اے پیارے، اٹھ جا نماز پر، پوری رات نماز پر، خالی تھوڑی سی رات چھوڑ دے یا پھر آدھی رات پڑھ لے یا کچھ اور کم کر دے یا کچھ اور زیادہ کر دے، کیونکہ ہم تمہیں بہت بھاری ذمہ داری دینے والے ہیں. ان ناشیت اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، رات میں جو تیاری ہوگی وہ بڑی زوردار تیاری ہوگی، اس لیے کہ رات دل جمعی کے قرین ہے اور باتوں کو درست کر دیتی ہے. تنہائی میں اٹھ کے اپنے رب کے لیے اظہار بندگی کر، اس سے کچھ مانگ لے، اس کے سامنے اپنے آنسو بہا کے اپنے دل میں نکھار پیدا کر لے، اس لیے اٹھ جا. جو دنیا میں اللہ کا سب سے بڑا محبوب، اس سے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بات کی تعلیم دی کہ مجھ سے جڑنے کے لیے محنت کر، مشقت کر، کاوش کر، اور اپنی راتوں کے لمحات کو قیمتی بنا لے. یہ دنیا میں اللہ نے لیل و نہار کا جو نظام رکھا ہے یہ بہت قیمتی ہے، اور
जिन लोगों ने इसकी कदर व कीमत नहीं महसूस की अल्लाह ने उनके बारे में क्या फरमाया, फदरहुम यखुदु व यलअबु हत्ता युलाकु यौमहुमुल्लज़ी युअदून। क्या आप उनको रहने दीजिए खेल तमाशे में, ये फुटबॉल का मैच खेलें, क्रिकेट खेलें, ये सिनेमा देखें, ये अफसाने और ड्रामे देखें और जिंदगी की मौज मस्तियों में पड़े रहें। वो दिन आ जाने दो जिनका वादा किया गया है कि उस दिन जो अकड़फों वाले थे, जो गफलत की ज़िंदगी गुजारने वाले थे, आज उनका हिसाब किताब बराबर कर दिया जाएगा। अल्लाह ताला ने इंसानों की अक्सरियत के बारे में फरमाया कि इक्तरबा लिन्नास हिसाबुहुम फी गफलतिन मुरिदून, लोगों का हिसाब करीब आ गया है लेकिन वो गफलत की ज़िंदगी गुजारे चले जा रहे हैं, गफलत की ज़िंदगी गुजारे चले जा रहे हैं। लेकिन जिसने इस वक्त की कीमत को महसूस कर लिया उसका हाल क्या होता है आप जानते हैं? आपने इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह का नाम सुना है? ये वो आदमी था जो कहता था कि मेरी जन्नत मेरे साथ है, तुम मुझे कैद कर लोगे तो मेरा क्या बिगाड़ लोगे, मुझे बेड़ियाँ पहना दोगे तो मेरा क्या बिगाड़ लोगे, मेरी जन्नत मेरे साथ है इसलिए कि मेरा ईमान मेरे साथ है, मेरी मोहब्बत इलाही मेरे साथ है, मेरी ताअत रसूल मेरे साथ है और अल्लाह की किताब मेरे सीने महफूज है, नबी कायनात अलैहिस्सलाम की अहादीसे मुबारका का विर्द मेरे अंदर मौजूद है, मैं कदम उठाता हूँ तो अल्लाह की इताअत पे, कदम रोकता हूँ तो अल्लाह की मेहरबानियों और इताअत व इनायत पे, तो मेरे दुश्मन क्या बिगाड़ सकते हैं मेरा। ये वो आदमी था जो रात की तन्हाइयों में रोता था, गिड़गिड़ाता था, जो दिन में अल्लाह दावत इल्लाह के लिए अपनी पीठ पे कोड़े खाता था। वो आदमी किसी के दादा थे जिनका नाम मजदुद्दीन इब्ने तैमिया था। ये पूरा घराना ही खाना हमा आफ्ताब, ये पूरा घराना इल्मी घराना है, खानवादा इल्मी खानवादा है। रास्ते में चल रहे हैं, शागिर्द किताब लेके पढ़ रहा है, मस्जिद में बैठे हैं कुरान पढ़ा जा रहा है, हल्का दर्श लगा हुआ है। जब जब तक जागते हैं या तो नमाज़ें पढ़ते हैं, या तो जिक्र अस्कार करते हैं, या अल्लाह की इबादत के मुख्तलिफ रंगों में रंगे हुए हैं, लेकिन अब बैतुल खला चले गए तो क्या करें, वहाँ तो जिक्र इलाही हो नहीं सकता, कोई किताब पढ़ी नहीं जा सकती, क्या करें? एक शागिर्द से कहते हैं मियाँ बाहर खड़े रहो, जोर जोर से किताब पढ़ते रहो ताकि मुझे सुनाई दे। वक्त की कदर व कीमत जिसने समझ ली, इसीलिए जब बिलाल ने कदर व कीमत समझ ली तो रहमतुल आलमीन इमामुल अंबिया कायनात के सरदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया या बिलाल हद्दिसनी बिअरजा अमलिन अमलतहु फिल इस्लाम फइन्नी समितु दफ्फन अलैका बैन यदैय फिल जन्ना। ये प्यारे बिलाल तू मेरे आगे आगे जन्नत में चल रहा है और मैं तेरी जूतियों की आवाज़ सुन रहा हूँ, आखिर मामला क्या है, कौन सा अमल तू करता है कि आज तेरा ये रुतबा है, ये मुकाम है, ये दर्जा है? कहा अल्लाह के नबी रात या दिन के जिस हिस्से में भी मैं पाकी हासिल करता हूँ और वजू तहारत करता हूँ अल्लाह के लिए दो रकात नमाज पढ़ता हूँ। इस बंदे ने वक्त की कीमत को महसूस किया और रब को सजदे बजा लाए तो क्या हुआ, तो इन्नी समय तो दफना रही तो बैन दैया फिर जन्ना। प्यारे बिलाल तेरी जूतियों की आवाज़ जन्नत में मेरे आगे आगे सुनाई दे रही है, अल्लाह ने फजीराई की। रमज़ान का महीना आ रहा है, बहारों वाला, जन्नतों वाला, मर्गदारों वाला और मुवहिदीन की आँखों की ठंडक, मोमिनीन के लिए बहारों वाला, रहमतों वाला, मसरतों वाला, अताओं वाला, नवाजिशों वाला ये महीना आ रहा है। लेकिन बहुत से लोग
इस महीने की बरकतों से, इस महीने के खैरात से, इस महीने की नेकियों से, अल्लाह की रहमतों से महरूम हो जाएंगे, इसलिए कि उन्होंने अपना कोई जहन नहीं बनाया, कोई तैयारी नहीं की। और जब ये महीना आएगा तो गुजर जाएगा, चला जाएगा, उनकी मसरत भी नहीं होगी, बख्शे भी नहीं जाएंगे, अल्लाह की रहमतों से दूर हो जाएंगे, इसलिए उन्होंने कोई जहन नहीं बनाया, कोई तैयारी नहीं की। आज देखो कि अल्लाह तआला अपने बंदों की तारीफ कैसे फरमाता है। कहा कि इन्नल इंसान खुलक हलुआ व इज़ा मस्सहु शर्र जज़ुआ व इज़ा मस्सहु खैर मनुआ इल्लल मुसल्लीन। कहा कि इंसान ऐसा है, बड़ा जल्दबाज, जब इसे कोई तकलीफ पहुंचती है तो वावेला करता है, शिकवे शिकायत जदा फदा शुरू कर देता है, और जब अल्लाह की नेमतें इसको मिलती है तो क्या करता है, मनुआ, अल्लाह की राह में खर्च नहीं करता, नेकी और खैर के काम से रुक जाता है। लेकिन अल्लाह ताला ने क्या कहा, सारे बंदों को ऐसा मत समझो, ऐसा नहीं कि कायनात में कोई मेरा सच्चा बंदा नहीं है, इल्लल मुसल्लीन, कहा कि सिवाय नमाजियों की, जो अल्लज़ीन अला सलातिहिम दायमून, जो पक्के नमाजी, जुमा के ईद के नहीं या मन मर्जी के नमाजी नहीं है, पक्के नमाजी है। बहुत से लोगों का रमज़ान कैसे जाता है, रात भर बहसबाजी, सिनेमा, बाजारों के चक्कर, बहसबाजियाँ, और फिर उसके बाद सुबह अल्हम्दुलिल्लाह बाजारों की फजर भी गायब हो जाती है और आराम से सोए पड़े हैं, जुहर भी चली गई, फजर भी गई, जुहर भी गई, असर के वक्त अंगड़ाइयाँ लेके उठे तो कभी चले गए मस्जिद की तरफ नमाज पढ़ ली। ऐसे नमाजी अला सलातिहिम दायमून नहीं, ये पाबंदी के साथ नमाज पढ़ने वाले नहीं है। अल्लाह ने बताया जिनकी तारीफ नबी कायनात अलैहिस्सलाम के सहाबा हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला क्या फरमाते हैं। आज देखो आदमी अल्लाह की तौफीक से महरूम जो हो गया, कितना बड़ा महरूम है, 15 साल मदरसे में गुजारने के बावजूद भी नमाज नहीं पढ़ता है, फजर की नमाज में गायब, जुहर की नमाज में गायब, तिजारत में, कारोबार में, अपनी ज़िंदगी की मसरूफियात में मशगूल है, नमाज की तौफीक नहीं मिलती। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला क्या फरमाते हैं, मन सर्रव अन यल्क़ल्लाहा ग़दन मुस्लिमान, जो कल अल्लाह से मुसलमान बन के मुलाकात करना चाहता हो। आप किसी को नसीहत कीजिए कि भाई अरे अल्लाह के बंदे नमाज पढ़ो, अरे अल्लाह के बंदे दाढ़ी रख दो, अरे अल्लाह के बंदे नेक काम करो, तो कहता चलो चलो हम तुमसे ज़्यादा पक्के मुसलमान। पक्के मुसलमान की निशानी क्या बताई अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने, मन सर रहू غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات الخمس, कि जो आदमी ये चाहता हो कि कल अल्लाह से मुसलमान बन के मुलाकात करे, क्या कहा, मुसलमान बन के मुलाकात करे तो काम क्या करे, فليحافظ على هؤلاء الصلوات الخمس, इन पांचों वक्त की नमाजों की पाबंदी करें। देखा आपने, अल्लाह से मुसलमान बन के मुलाकात करने की शर्त क्या है, पांचों वक्त के नमाज की पाबंदी करे। आप फरमाया कि लौ सल्लैतुम फी बुयूतिकुम कमा युसल्ली हादल मुतसल्लिफु लतरकतुम सुन्नत नबीकुम वलौ तरकतुम सुन्नत नबीकुम लज़लमतुम, कि तुम भी अगर अपने घर में नमाज पढ़ने लगो जैसे फला आदमी पढ़ता है तो तुम अपने नबी की सुन्नत छोड़ दोगे
और नबी की सुन्नत छोड़ दोगे तो गुमराह हो जाओगे। पता चला जो नमाज छोड़ देगा गुमराह हो जाएगा। कहा मस्जिद की जमात वाली नमाज, जो छोड़ देगा गुमराह हो जाएगा पक्का। ये अब्दुल्लाह इब्ने मसूद कोई मामूली आदमी नहीं है, अथॉरिटी, बहुत बड़े स्कॉलर हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मनसरू अन याखुज़ अल-क़ुरआन ग़ज़्ज़न तरीयन फलयक़्रा अला क़िरात उम्मे अब्द, कि जो आदमी उसी तरह तरोताज़ा कुरान को हासिल करना चाहता जैसे नाजिल हुआ, तो उसे इब्ने उम्मे अब्द अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की तरह कुरान पढ़ना चाहिए। ये साहब क्या फरमाते हैं कि अगर तुमने नमाज बा जमात छोड़ दी तो गुमराह हो जाओगे, क्योंकि तुमने नबी की सुन्नत छोड़ दी। और फरमाया कि हमारे ज़माने में जब हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते थे तो मस्जिद से सिर्फ दो आदमी गायब होते थे। एक तो जो पक्का मुनाफिक होता था, मालूम निफाक, जिसका निफाक बिल्कुल खुला हुआ था, जैसे अब्दुल्लाह इब्ने उबई, हर आदमी जिसको जानता था कि मुनाफिक है, वही मस्जिद से गायब होता था, बाकी कोई मस्जिद से गायब नहीं होता था। और दूसरा बीमार, कहा कि बीमारों में से भी मैंने इन आंखों ने देखा है कि दो आदमियों के कंधे पे टेक लगा के एक आदमी आता और सफ़ों के बीच में खड़ा कर दिया जाता। सहाबे किराम रिज़वानल्लाह ताला अजमईन का एहतमाम नमाजों के सिलसिले में ये था। लेकिन आज मेरे भाई, अल्लाह को सबसे ज़्यादा जो इबादत मतलूब है वो फराइज फर्ज इबादतें। अगर आदमी बहुत सारी नफली इबादतें कर रहा है लेकिन फ़र्ज छोड़ देता है तो अल्लाह के यहाँ मुजरिम है। और ये रमज़ान का महीना हमारे सामने आ रहा है, ये रमज़ान का महीना वो है जो कुरान का महीना है। अल्लाह ने फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल मुबारका, और फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, इस कुरान को लौहे महफूज से बैतुल इज़्ज़त समाए दुनिया में लैलतुल क़द्र में उतारा गया, फिर वहाँ से 23 साल तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता रहा, और जितनी आसमानी किताबें वो सब रमज़ान में नाजिल की गई। ये रमज़ान अल्लाह को बड़ा मतलूब महीना है, ये कुरान का महीना है, वो कुरान जिसका आलम यह है कि आज उस कुरान को हम भी पढ़ते हैं लेकिन मार खाते हैं, इस कुरान का नाम हम भी लेते हैं लेकिन जिल्लत की ज़िंदगी गुजारते हैं। आज दुनिया में सबसे ज़्यादा बदअमनी, सबसे ज़्यादा खौफ, सबसे ज़्यादा मुश्किल मुस्लिम कंट्रीज में, सबसे ज़्यादा परेशानियाँ मुस्लिम ममालिक में। क्यों? क्या जो कुरान सही पढ़ेगा वो कब्र परस्ती कर सकता है? क्या जो कुरान सही पढ़ेगा वो बेनमाजी हो सकता है? क्या जो कुरान सही पढ़ेगा उसके दिन रात अल्लाह की नाफरमानियों में गर्क हो सकते हैं? इस कुरान की अहमियत को समझो। नबी कायनात, अब देखो कि हमारे यह नौजवान तबका अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद नज़र आता, बड़ी खुशी की बात। क्या आपने हदीस नहीं सुनी कि जो आदमी सूरह कहफ जुमा के दिन पढ़ेगा दूसरे जुमा तक उसके लिए नूर ही नूर होगा? ईमानदारी के साथ अपने दिल को टटोल के बोलो, इस हदीस को कितनी अहमियत दी हमने? कितने लोग हैं जो पाबंदी के साथ जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ते हैं? आप बताइए, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारा अहतमाम कुरान मजीद के साथ कैसा है। एक सूरह
अगर इंसान उससे मोहब्बत करता है तो अल्लाह के यहाँ उसका कितना इस्तकबाल है, कितनी कुर्बत है, कितनी मोहब्बत है। बुखारी शरीफ की रवायत है, हज़रत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी है कि एक साहब थे कुबा की मस्जिद में, जब नमाज पढ़ाते हर रकात में कुल हुवल्लाहु अहद, कोई भी सूरत पढ़ना है लेकिन कुल हुवल्लाहु अहद जरूर पढ़ते। लोगों ने कहा भाई देखो, या तो कुल हुवल्लाहु अहद ही पढ़ो या कोई दूसरी सूरत पढ़ो, आप हर नमाज में कुल हुवल्लाहु अहद, हर नमाज में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते। कहा कि नहीं भाई, तुमको अगर नहीं चाहिए अपना दूसरा इमाम ढूंढ लो, बंदा तो ये पढ़ेगा ज़रूर। पसंद है इमामत तो ठीक है, नहीं पसंद है अपने लिए इमाम चॉइस कर दो, मैं तो पढ़ूँगा। लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शिकायत लेके गए कि हमारे इमाम साहब कहते हैं कि हम हर रकात में कुल अल्लाहु अहद पढ़ेंगे। अनस इब्ने मालिक कहते हैं लेकिन मोहल्ले के सबसे अच्छे आदमी थे, लोग ये भी नहीं चाहते थे कि उनको छोड़ के किसी और को इमाम बनाया जाए। आज क्या है, इमाम साहब ने अगर ट्रस्टियों की मर्जी के खिलाफ कोई काम कर दिया तो इमाम साहब चाहे जितने बड़े वली अल्लाह हो उनको जूते तले रौंद दिया जाएगा, ख्वाहिशात की भेंट चढ़ा दिया जाएगा। और हर आदमी चाहता है कि इमाम साहब उसके इशारे में नाचते रहे। कहते इमाम तो बड़ा ख़राब है, इसको मैंने फला दिन ये कहा था, मानता ही वो इमाम साहब ख़राब हो गए क्योंकि हमारी नहीं मानते। लेकिन यहाँ पर क्या है, इमाम साहब से शिकायत ज़रूर है लेकिन इमाम साहब को हटा नहीं सकते क्योंकि बड़े नेक और अच्छे आदमी। हज़रत अनस बिन मालिक के अल्फाज हैं, मेरे अपने कहा कि वो सबसे अच्छे आदमी थे इसलिए उनको हटाना भी नहीं चाहते। वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ शिकायत गई कि भाई देखो ऐसा ऐसा मामला है। अल्लाह के नबी ने बुलाया कि भाई मियाँ आखिर तुम जिद क्यों कर रहे हो, तुम्हारे मोहल्ले के लोग जो कहते सो मानते हो ना। कहा अल्लाह के नबी मुझे कुल हुवल्लाहु अहद से मोहब्बत है। तो अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, हुब्बुका इय्याहा अदखलकल जन्ना, तूने जो इससे मोहब्बत की तेरी इस मोहब्बत ने तुझे जन्नत में पहुंचा दी, जन्नत में पहुंचा दिया सिर्फ एक कुल हुवल्लाह की मोहब्बत। सहाबे किराम का शौक इबादत और नबी कायनात अलैहिस्सलाम के अहादीस की अहमियत, आप कुल हुवल्लाहु अहद की फजीलत बयान कर रहे थे, आपने कहा कि मन करअहा हत्ता करअहा अशर मर्रातिन औ कमा कहा अलैहिस्सलाम, फरमाया कि जिसने इस सूरे को पढ़ा यहाँ तक के दिन भर में 10 बार पढ़ा, बन अल्लाह लहू कसरन फिल जन्नत, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा। अब देखो हज़रत उमर इब्ने ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला मजलिस में मौजूद हैं, कहा अल्लाह के नबी आपने क्या फरमाया, अल्लाह ताला एक महल बनाएगा जन्नत में। कहा हाँ, कहा इज़न अस्तग़फिरु, तब मैं तो और बहुत ज़्यादा पढ़ूँगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह अक्सर वातियब, ऐ उमर अगर तुम ज़्यादा पढ़ोगे तो अल्लाह ज़्यादा देगा और अच्छा देगा। अब देखा अल्लाह ज़्यादा देगा और अच्छा देगा। जब ये कुरान पढ़ने वाले बन गए तो अल्लाह ने उनको अच्छा दिया कि नहीं दिया, दिया कि नहीं दिया। आज हमारा नौजवान क्या करता है, अक्सर नौजवानों देखा तो आजकल वो जंगली कटबाल रखने का बाद उसको कहते खिंजीर कटबाल, वो खिंजीर कटबाल बनाने के लिए वो घंटों सर्व करता है, अपना क्रीम लगाए चला जा रहा है, पाउडर लगाए चला जा रहा है, लड़कियों की तरह छोकरियों की तरह सजता है और इसी में उसकी ज़िंदगी मस्त है। कभी गाने सुन रहा है, कभी सिनेमा देख रहा है, कभी लड़कियों के साथ घूम रहा है, कभी आवारा गर्दी कर रहा है और कभी अखबारों में ऐलान आता है कि अब की मरतबा अगर इन लोगों ने गड़बड़ किया शब-ए-बारात की रात में
तो पुलिस उनको अंदर कर देगी। किनके लिए आता है? कभी गणपति के मौके पर सुना कि किसी गैर मुस्लिम नौजवान के लिए अखबारों में ऐलान आया हो? कहाँ चले गए? जब ये उम्मत कुरान पढ़ती थी, जब हजरत उसामा बिन जैद गज़वे मुताज़ लड़ते थे, 17 साल का मोहम्मद इब्ने कासिम सिंध फतह करता था, 18-19 साल का ज़ियाद उंदरुस फतह करता था, और कुतैबा इब्ने मुस्लिम नौजवान जब चीन की सरहद पे पहुंचा, तो चीन का बादशाह सोने की थाल में अपने मुल्क की मिट्टी लेके हाजिर हुआ, कहा सरकार आपने कसम खाई है कि मैं चीन की ज़मीन रौंदे बगैर वापस नहीं जाऊंगा, ये मैं अपने ज़मीन की मिट्टी लाया उसको रौंद लीजिए और हर साल आपको टैक्स पूरा पहुंचता रहेगा, हमारे मुल्क पे हमला मत कीजिए। अल्लाह ताला ने उनकी शान बुलंद कर दी। ये रमज़ान का महीना आ रहा है, रमज़ान बहुत से लोगों के लिए सुस्ती का महीना, काहली का महीना, आराम का महीना और खाने पीने का महीना। बड़ी तैयारी होती, शाम होते ही असर के बाद से औरतें इस फिक्र में लग जाती है कि कौन सा आइटम बनाया जाए, कितने किस्म की पकौड़ियाँ होंगी, कितने किस्म के चांप होंगे, कैसा रगड़ा बनेगा, कैसी पेटिश बनेगी और कैसे फला चीज़ तैयार होगी, कैसे फला चीज़ तैयार होगी। आप देख लो, पुए की दुकान पे भीड़ लगी हुई, हलीम की दुकान पे भीड़ लगी हुई, सब ऐसा लगता है कि खाने पीने का महीना आ गया। एक वर्तवा मैं जा रहा ट्रेन में, तो कुछ हिंदू लोग बात कर रहे थे आपस में, तो भाई मुसलमान बड़े अच्छे होते हैं, रमज़ान के महीने में बड़ी बेचारे तपस्या करते, दिन भर भूखे प्यासे रहते। दूसरा कहता है तुझे मालूम नहीं है, ये रात में सब कसर पूरी कर लेते, रात भर खाते रहते खाते रहते खाते रहते, जाके देख चाट गली है इनकी भिवंडी में, फला चाट गली है और आपके जो भिंडी बाजार में है, फला जगह जाके देख, रात भर खाते रहते। तो बाद में समझते खाने पीने का महीना, और फिर उसके बाद इफ्तार के टाइम में आप देखो इतनी जल्दी में लोग रहते हैं, स्कूटर चला रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, मालूम लगता है कि जिहाद करने जा रहे हैं। क्यों? इफ्तार के लिए देर हो जाएगी। अल्लाह के बंधु, उनका रमज़ान, उनका रोज़ा और उनकी ज़िंदगी कैसे होती थी, जो इस कायनात के सबसे बड़े बड़े औलिया अल्लाह थे, जो सिद्दीक थे, जो फारूक थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मतलब पूछा, मन अज़बह मिनकुम अल्यौम सायमन, ये भाई आज रोज़े से कौन है? हज़रत सिद्दीक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए और कह लगे, आना या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल, मैं रोज़े से हूँ। तो रोज़े से आए तो घर में आराम फरमा रहे थे, सो रहे थे, रोज़ा है बहुत, एसी चला के सो गए आराम से, ठीक है रोज़े से हो। मन आता ममिन को मिलिया मिस्कीना, आज मिस्कीन को खाना किसने खिलाया? वही रोज़ेदार खड़ा हो गया, अना रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल, मैंने खिलाया। अच्छा, मन तबिया मिन को मिलिया जनाजतन, आज किसी मुसलमान के जनाजे में किसने शिरकत की? वही साहब खड़े हुए, कहते कि अना या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल, मैंने कहा कि मन आदम मिनकुम अल्यौम मरीदा, आज मरीज की इयादत करने कौन गया? कहा अना या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल, मैं कहा कि मजतमा ना फी इमराइन इल्ला दखल जन्ना, अरे इतने सारे काम किए, रोजे रख के मिस्कीन को भी खाना खिलाया, जनाजे में भी शिरकत की, मरीज की इयादत के लिए भी गया, तो जो इन तमाम खसरतों का मालिक हो गया वो जन्नती हो गया। इसीलिए तो आप जानते हो कितना एहतमाम है अल्लाह ताला का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इज़ा काना अव्वल लैलतिन मिन रमज़ान सुफ़िदत शयातीन व मरदत जिन्न, जब रमज़ान की पहली रात आती है, पहली रात,
तो अल्लाह ताला सारे शैतानों को बांध देता, बंद करो। मरदतुल जिन, और जितने सर्कस जिन हैं वो भी बांध दिए जाए, बांध दो सबको, जकड़ दो। खुल्लकत अबवाबुन नार फलम युफ्तह मिन्हा बाबुन, और पूरे महीने में जहन्नम का दरवाज़ा बंद कर दिया जाता। वफुतिहत अबवाबुल जन्नति फलम युगलक मिन्हा बाबुन, और जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते, और कोई दरवाज़ा पूरे रमज़ान में बंद नहीं होता। जहन्नम का दरवाज़ा क्लोज बंद हो गया और जन्नत का दरवाज़ा खोल दिया गया। मकसद क्या है? वह युनादी मुनादिन, और एक पुकारने वाला आवाज़ लगाता है, या बागी अल खैर अकबिल, ए नमाजियों आगे बढ़ो, ए रोज़ेदारों आगे बढ़ो, सदका करने वालों, खैरात देने वालों, कुरान की तिलावत करने वालों, शला रहमी करने वालों, आगे बढ़ो। वो या बागी शर अक्सर, ए जिना करने वाले, चोरी करने वाले, दगाबाजी करने वाले, ए सिनेमा देखने वाले, ए गंदे काम करने वाले, गालियां देने वाले, रुक जा, एहतियात कर। वलिल्लाहि तक़ाउ मिनन नार, और अल्लाह ताला बहुत सारे लोगों को जहन्नम से आज़ाद कर देता है। वज़ालिका कुल्ल लैलतिन, और ऐसा हर रात में होता है। अब सहाबे किराम को देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा तकरीर कर रहे हैं, और आपने फरमाया कि मन अनफका ज़ौजैन फ़ी सबीलिल्लाह, कि जो आदमी अल्लाह की राह में, अल्लाह की राह में एक जोड़ा खर्च करेगा, किसी भी चीज़ का जोड़ा, कपड़े का जोड़ा, घोड़े का जोड़ा, हथियारों का जोड़ा, जो भी उस ज़माने में, तो उसको जन्नत में बुलाया जाएगा और कहा जाएगा, या अब्दुल्लाह हाजा खैर, ए अल्लाह के बंदे, बड़ा अच्छा काम तुमने किया, बड़ा अच्छा काम किया। और फिर उसके बाद फमन काना मिन अहलि सलात दुइया मिन बाबि सलात, व मन काना मिन अहलि सदकत दुइया मिन बाबि सदकत, व मन काना मिन अहलि जिहाद दुइया मिन बाबि जिहाद, व मन काना मिन साइमीन दुइया मिन बाबि रियान मिन अहलि सियाम। फरमाया कि जो नमाजी होगा उसको नमाज वाले दरवाजे से बुलाया जाएगा, किधर से आओ। जो जिहादी होगा उसको जिहाद वाले दरवाजे से बुलाया जाएगा, इधर से आओ। जो सदका करने वाला होगा उसको सदका वाले दरवाजे से बुलाया जाएगा, कि इधर से आओ। और जो रोज़ेदार होगा उसको रैयान नामी दरवाजे से बुलाया जाएगा, कि इधर से आओ। हजरत सिद्दीक अकबर मौजूद है इस मजलिस, क्या फरमाते हैं सोच देखो। जो बड़े लोग होते हैं उनकी बड़ी सोच होती है। ये बड़े लोग क्या है? आज आदमी रुपये पैसे वालों को बड़ा समझता है, इख्तदार वालों को बड़ा समझता है, लेकिन बड़ाई भाई कितनी देर टाइम हो गया। चलिए, हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने पूछा कि अल्लाह के नबी, ये तो बड़ी अच्छी बात है, किसी भी दरवाजे से बुलाया गया, आदमी खसारे घाटे नुकसान से निकल गया, लेकिन क्या कोई खुशनसीब ऐसा भी है कि जिसे हर दरवाजे से बुलाया जाए, नमाज वाले से, सदका वाले से, जिहाद वाले से, रोज़े वाले से? कहा कि हाँ सिद्दीक, वारजू अन तकूना मिनहुम, और मुझे उम्मीद है कि तुम उन्हीं में से, मुझे उम्मीद है कि तुम उन्हीं में से। अल्लाह के बंदे एक काम पे नहीं रुकते, कभी तिलावत कुरान कर रहे हैं, कभी जिक्र अज़कार कर रहे हैं, कभी नमाजें पढ़ रहे हैं, कभी सदका लेके खड़े हुए हैं, और कभी उमरा करने पहुँचे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान में उमरा करने का सवाब मेरे साथ हज करने के बराबर है। तो ये नेकियां और खैरात का महीना
अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास आ चुका है। अब मेरे भाइयों, खुशनसीब होंगे वो लोग जो इस रमज़ान में जहन्नम से आज़ाद कर दिए जाएंगे, जन्नत उनके नाम से लिख दी जाएगी। ज़रा गौर कर लो कि कितने लोग पिछले रमज़ान में हमारे साथ थे लेकिन इंसान नहीं है, चले गए। कितने लोग सेहतमंद थे लेकिन इंसान तरावी पढ़ने के लायक नहीं है, रोज़ा रखने के लायक नहीं है। अल्लाह ने बड़ा मौका गनीमत दिया है, इस मौके की कदर कीजिए और नेकियां अपने नामे आमाल में भर लीजिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस रमज़ान में हमें उन लोगों में से बना दे जो जहन्नम से आज़ाद कर दिए जाएंगे। अल्लाह ताला हमें उन लोगों में शामिल कर ले जिनका नाम जन्नतियों में लिख लिया जाएगा। अल्लाह ताला हमें उन लोगों में शामिल कर ले जो कसरत से नेकियां करेंगे और उनकी नेकियां अल्लाह के दरबार में कबूल हो जाएंगी। अकुल कौलि हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन व कुल्लि ज़म्ब व सल्लल्लाहु तआला अला नबिय्यिना मुहम्मद।